हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं फ्री मेडिसिन एडवाइस चैनल और मैं हूं आपका दोस्त प्रकाश कुमार। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक कफ सिरप के बारे में जो कि है बेनाड्रिल कफ सिरप, जो कि बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी अच्छी ढंग से मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो बेनाड्रिल कफ सिरप है ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है और जानी मानी प्रोडक्ट है। ये बहुत ही ज्यादा पुरानी प्रोडक्ट भी है और हर लोग लगभग इसे जानते भी हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो कफ सिरप है ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट हो जाती है अगर आपके गले में खराश जैसी समस्या होती है, सर्दी खांसी की समस्या रहती है, तो उसमें ये बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करती है। और फ्रेंड्स, ये 150 ml के पैक में है और इसकी एमआरपी की बात की जाए तो इसकी एमआरपी 99 रुपीज है। और फ्रेंड्स, इसके अंदर के मॉलिक्यूल की बात की जाए तो इसके अंदर डाइफेन हाइड्रामीन, हाइड्रोक्लोराइड, एमोनियम सिट्रेट और सोडियम सिट्रेट का इस्तेमाल किया गया है, जो कि ड्राई कफ के लिए बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट मानी जाती है। फ्रेंड्स, इसकी खासियत है कि ये सूखी हुई खांसी को बहुत ही जल्द ठीक करती है। और अगर आपको इस प्रकार की सूखी खांसी की समस्या रहती है या फिर सर्दी के साथ आपको खांसी की समस्या रहती है तो आप इस बेनाड्रिल कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही बेहतर ढंग से काम करती है। और इस बेनाड्रिल कफ सिरप की बात की जाए कि ये कौन सी ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है तो ये जॉनसन एंड जॉनसन की बनाई हुई प्रोडक्ट है। तो अगर आपको ड्राई कफ की समस्या रहती है, सर्दी के साथ खांसी की समस्या रहती है तो आप इस बेनाड्रिल कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इसका इस्तेमाल हम कैसे करें कि इसका रिजल्ट हमें और बेहतर ढंग से मिल सके। तो जब भी आप इस कफ सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो आप इसके साथ में पानी का इस्तेमाल ना करें। जब भी आप इस कफ सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो इस कफ सिरप के इस्तेमाल के बाद आप आधे घंटे तक पानी का इस्तेमाल ना करें, जिससे कि ये आपके गले में और फेफड़ों में अच्छे ढंग से काम कर सके। और फ्रेंड्स, इसके इस्तेमाल से पहले आप एक बार अपने डॉक्टर की भी सलाह जरूर ले लें इसके डोज के लिए, ताकि आपको किसी भी तरह की कोई भी साइड इफेक्ट ना हो। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इसका इस्तेमाल किसे नहीं करना चाहिए। तो अगर आपको इसमें मिलाई गई कोई भी मॉलिक्यूल से एलर्जी रहती है तो आप इसका इस्तेमाल बिल्कुल से न करें। अगर आप अल्कोहल का सेवन करते तो भी आप इसके इस्तेमाल से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ले लें। और अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो भी आप इसके इस्तेमाल से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें, फिर आप इसका इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स, ये था बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में एक छोटी सी जानकारी। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक जरूर